हिंद प्रशांत सागर पर भारत के एक कूटनीतिक कदम से चाइना की नींद उड़ गई है। भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुई पहली चतुर्पक्षीय बैठक से चाइना टेंशन में आ गया है। इस बैठक के बाद बीजिंग ने सीधी प्रतिक्रिया तो नहीं दी, लेकिन इस ग्रुप से उसे दूर रखे जाने पर सवाल जरूर खड़े किए हैं। हालांकि चीन ने उम्मीद जताई है कि हिंद प्रशांत की नई संकल्पना उसके खिलाफ नहीं है। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता गेंग शुआंग ने सोमवार को ये बात कही। बता दें कि ये बैठक रविवार को फिलीपींस के मनीला में हुई थी। हिंद प्रशांत कॉन्सेप्ट और चतुर्पक्षीय बैठक पर सवालों का जवाब देते हुए शुआंग ने कहा, संबंधित प्रस्ताव पारदर्शी और समग्र होना चाहिए, साथ ही इसका राजनीतिकरण करने और संबंधित पक्षों को बाहर करने से बचा जाना चाहिए। हम उम्मीद करते हैं कि इस तरह के संबंध तीसरे पक्ष के खिलाफ नहीं होंगे और क्षेत्रीय शांति और स्थिरता के अनुकूल होंगे। यह आम संकल्पना है और मेरा मानना है कि इस तरह का रुख किसी भी प्रस्ताव पर लागू होता है। गौरतलब है कि एशिया प्रशांत संकल्पना की जगह पर हिंद प्रशांत संकल्पना को स्वरूप देते हुए भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के बीच रविवार को मनीला में आसियान शिखर सम्मेलन से पहले पहली आधिकारिक स्तर की वार्ता हुई। न्यूज़ एक्सप्रेस की रिपोर्ट।